लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। पौने घंटे की झमाझम बारिश से तालाब बनी शहर की सड़कें, करीब आधा इंच बारिश ने ही खोल दी नटपा की पौल शहडोल। क्षेत्र में मानसून अब सक्रिय हो रहा है। मंगलवार शाम तेज हवाओं के साथ पौने घंटे हुई झमाझम बारिश ने शहर को तरबतर कर दिया। सड़कों, घरों और कार्यालयों में पानी भरने से लोगों का असुविधा हुई। एक घंटे में करीब आधा इंच बारिश ने ही नगर पालिका द्वारा की गई बरसात की तैयारियों की पोल खोल कर रख दी। हालांकि बारिश के बाद लोगों को उमस से राहत मिली एवं मौसम सुहाना हो गया। कृषि वैज्ञानिक बारिश के पानी को सहेजने की सलाह दे रहे हैं। सुबह से ही उमस का वातावरण बना हुआ था। चिलचिलाती धूप के कारण अधिकतम पारा भी 33 डिग्री पर था। शाम करीब 4 बजे काले मानसूनी बादलों ने आसमान को अपने आगोश में ले लिया और 4:30 बजे से झमाझम बारिश शुरू हो गई। तेज हवाओं के साथ हुई मूसलाधार बरसात के कारण निचली बस्तियां जलमग्न हो गईं। करीब 10 मिमी पानी गिरा और पानी निकासी न होने पर सड़कों में जमा हो गया। कार्यालय में भर गया पानी, कागजात भीगे। तेज बारिश के बाद विद्युत विभाग के एसटीएम डिवीजन कार्यालय में घुटनों तक पानी भर गया। एकाएक पानी बढ़ने से विभाग में कार्यरत कर्मचारी दस्तावेजों को संभाग नहीं पाए और महत्वपूर्ण कागज भीग गए। कर्मचारियों की कुर्सी के नीचे पानी आ जाने के कारण वे ऑफिस छोड़कर बाहर आ गए। कुछ कर्मचारी टेबल पर बैठकर कार्य करते देखे गए। खेतों में करें मेंढबंधान, पहले पानी का संरक्षण जरूरी। मंगलवार को हुई बारिश इस सीजन की सबसे तेज बारिश बताई गई। क्षेत्र में 15 से 20% किसानों की बोवनी भी हो चुकी है और लगातार अरहर, तिल्ली, उड़द, मूंग, सोयाबीन, धान सहित अन्य खरीफ फसलों की बोवनी हो रही है। कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर मृगेंद्र सिंह ने किसानों का सलाह दी है कि बारिश के इस पानी का किसान खेतों में संरक्षण करें, मेंढबंधान कर धान का रोपा तैयार करें। बोवनी के लिए यह उपयुक्त समय है। मानसून सक्रिय होने के बाद अब अच्छी बारिश होने का अनुमान है। खेती के लिहाज से यह पानी बेहद उपयोगी है। किसान पानी का संरक्षण करें और धान रोपा तैयार कर लें। अन्य खरीफ फसलों की बोवनी भी चल रही है। इस सीजन में पर्याप्त वर्षा होने की संभावना है।